वेलकम बैक डियर स्टूडेंट्स। हमारा टाइपिंग टेस्ट जारी है। इस वक्त मैं स्टूडेंट को दावत दूंगा वलीद खालिद वल्द खालिद महमूद। जी वलीद बेटा आप रेडी हैं तो आ जाए। शाबाश। और जो है आपका भी बेसिक पढ़ा है आपने सारा बस। अच्छा वलीद खालिद मुझे ये बताएं कि ये जो डेस्कटॉप पे आखिर में ये नीले रंग की पट्टी नजर आती है इसे क्या कहा है? नहीं स्टेटस बार गलत हो गया याद है। स्टेटस बार तो सॉफ्टवेयर के अंदर होता है, वर्ड के अंदर हो गया, इन पेज के अंदर हो गया, इसको कुछ और ही कहा है। नहीं टाइटल बार ऊपर वाली जाना होता है। आसान है, बहुत आसान है, आप क्लिक है ये बार, लेकिन पता नहीं कौन सा बार है। अच्छा ये जो तस्वीर लगी हुई है डेस्कटॉप पे पीछे इसे क्या कहते हैं? ये डेस्कटॉप पे ये लोगो नहीं नजर आ रहा आपको, इसे क्या कहते हैं? डेस्कटॉप पर लगी हुई पिक्चर को क्या कहते हैं? नहीं यार डेस्कटॉप पे लगी हुई पिक्चर को वॉलपेपर कहा जाता है। और ये नीचे जो पट्टी नजर आ रही है इसे टास्क बार कहते हैं। टास्क बार तो अभी तो जो है वो गलत हो गई है दोनों चीजें। खैर आधे सामने आ मेरे और ओपन है मेरे पास और आपने लिख के हमें बताना है कि क्या स्कोर आता है। चले जी देखते हैं कि वलीद खालिद हमें क्या स्कोर देता है। शाबाश। चलो ये बाहर दिखाए बच्चे कौन बोल रहे हैं? नहीं चुप करें बच्चों, चुप करें। हाथ में दिखाएगी, हाथ वैसे सही है, वलीद खालिद ने हाथ तो सही रखे हुए हैं। ओहो यार ये रुक जाए वलीद खालिद, हाँ रुक जाएंगे रुक जाएंगे। नहीं ऐसे ऐसे करके जाएंगे। ये होम लो पे हम हैं, आप छोड़ें लॉ को, आप नॉर्मल पे लीजिए। चलो जी ऐसे यहीं पे स्कोर निकाल देंगे जी हम। ये आपका हाथ लग जाता है लेकिन जब आप बैक स्पेस का बंद होता है। चले जी दोबारा। शाबाश शाबाश, वेरी गुड। शाबाश शाबाश, खत्म करने पे शाबाश। स्कोर ज्यादा नहीं है, स्कोर सिर्फ आपका 27 है। भाई के कौन मौका दे दे, सर भाई के
3 आपकी एक्यूरेसी है और 1.14 इसमें आपने बोल सही, इसका मतलब मैप सेट हो यार गया। पीछे नहीं ठीक है बेटा, ठीक है, ये कंप्लीट हो चुका है। थैंक यू जी, बस ये